गुड़ चना खाने के फायदे: ताकत बढ़ाता है, हड्डियों को मजबूत करता है, खून बढ़ता है और लंबे समय तक भूख को कंट्रोल करता है और 15 दिन में ताकत डबल करता है। इसमें भरपूर कैल्शियम होता है। सुबह खाली पेट 1 मुट्ठी चने और थोड़ा गुड़ खाएं। बड़ी इलायची खाने के फायदे: पाचन मजबूत करता है, मुंह की बदबू दूर करता है, सर्दी खांसी में राहत देता है, शरीर को गर्म रखता है, गैस और एसिडिटी कम करता, सांस लेने में मदद करता, इम्यूनिटी बढ़ाता है, दिल की सेहत के लिए फायदेमंद, शरीर को ताजगी देता है। भुना हुआ लहसुन खाने के फायदे: सर्दी जुकाम से बचाता है और शारीरिक ताकत बढ़ता है, ब्लड प्रेशर को कम करता है और पेट में गैस कम करता है, इम्यूनिटी मजबूत करता है, दिल को स्वस्थ रखता, पाचन बेहतर बनता है, शरीर की कमजोरी दूर करता है, पेट गैस कम करता है, शरीर को ताकत और ऊर्जा देता है, संक्रमण से बचाने में मदद करता है।